अस्सलाम वालेकुम लोगों, आपको दिखाना चाहता हूँ दोपालपुर तहसील में कच्ची बस्ती के रहने वाले लोगों को आपको दिखाते हैं। 24 घंटे बारिश बरसने की वजह से कितना नुकसान हो चुका है। जो मुकामी लोग हैं कच्ची बस्ती के, इनका आपको दिखाते चलें कितना नुकसान हो चुका है। हुकूमत को चाहिए इनके जल्द अज जल्द कोई तामड़ करें या इनके साथ कोई अच्छी सी हेल्प करें। आप देख सकते हैं कितना कच्ची बस्ती का लोगों का नुकसान हुआ है। आपको दिखाते चल रहे हैं, आओ देखते हैं। ये देख सकते हैं कच्ची दीवारें हैं, कितनी गिरी पड़ी हैं। ये गरीब लोग मकान कैसे बनाते हैं, कैसे कैसे बड़ी मेहनत से बनाते हैं। अभी देख सकते हैं इतनी बारिश की वजह से ये गिर पड़ा है। हुकूमत को चाहिए इनके साथ कोई जल्द अज जल्द तामन करें। थैंक यू।